ये काला चश्मा है, वो काला चश्मा जहाँ पर जनाब साहब वो होता है, मतलब शुगर का मरीज़ आ जाए कोई, या फिर कहते हैं जिसको खारिश होती है और शुगर का मरीज़ होता है और वो इसमें नहाए तो उसकी सारी बीमारियाँ ख़त्म हो जाती हैं। मैंने सुना है और ये तकरीबन इधर लिखाई भी यही हुई है। ऊपर से ये यहाँ पे सिर्फ इतनी सी चीज़ के लिए लोग इतनी दूर दूर से आते हैं कि आपको क्या बताया जाए। ये इतना सा खड्डा, मतलब खड्डा है, उसमें पानी है और यहाँ से पानी निकल